अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लाया हूँ जिसमें मैं आपको अपने पैरट से दिखाऊंगा। व्यूअर्स, आप हमारी वीडियो देखने से पहले हमारा चैनल पेट्स डिस्कवरी ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं। व्यूअर्स, इस वीडियो में मैं आपको अपने लुटिनो, रेड आई और ये ब्लू कलर के दिखाऊंगा आपको। इसके अलावा मेरे पास फिशर और बज्जीज और वीवर, बाया वीवर बैल्ड है। व्यूअर्स, ये पैरट ब्रीडिंग पेयर है मेरे पास। ये माशाल्लाह ब्रीड भी कर रहे हैं, तो ये आप लोग देखेंगे मेरे पास कितनी ब्रीड हो रही है इनकी। ये पहले सारे इकट्ठे थे, मैंने इनको अलग किया। अब ये लुटिनो और फिशर को मैंने अलग किया है। ये बज्जीज में अभी लाया हूँ, इनकी नई मैंने लॉफ्ट बनाई है। ये बहुत बड़ी, पहले मेरे पास बहुत छोटा था। ये इनकी ब्रीडिंग देखकर मैंने बड़ी बनाई है। ये देखें कैसे पेयर बैठे हुए हैं अपने घोंसलों के ऊपर। ये एक तो बिल्कुल अंदर डब्बे के अंदर बैठा हुआ है, दो बाहर बैठे हुए हैं। आप देख सकते हैं ये ब्रीडिंग पेयर हैं। इन्होंने अंडे भी दिए हुए हैं। ये मैं बाहर से खड़े होकर इनकी वीडियो बना रहा हूँ, जाली से कैमरा दिखाकर, क्योंकि अगर मैं अंदर जाता हूँ तो ये बाहर निकल जाते हैं और बहुत ज़्यादा शोर करते हैं। आप लोग सुन रहे होंगे, ये थोड़ा थोड़ा शोर कर रहे हैं। ये इनके लिए मैंने ये टहनियों वाली लकड़ भी लगाई है ताकि ये नेचुरल माहौल समझें और इनके ऊपर बैठें। पहले मेरा इरादा था कि इनकी लाफ्ट में मैं ग्रीनरी लगाऊं, घास लगाऊं, मगर फ़िलहाल घास इसलिए नहीं लगाया क्योंकि नीचे सफाई करनी पड़ती है। इंशाल्लाह मैं इनके अंदर छोटे छोटे पौधे ज़रूर रखूँगा, ये जल्दी, ताकि इनको नेचुरल माहौल मिल सके और ये बहुत अच्छे तरीके से ब्रीड करें। ये देखें व्यूअर्स, मेरे पास ये बज्जीज के एक जोड़ा बैठा हुआ है, पेयर, ब्रीडिंग पेयर। दूसरा ये एक मादा बैठी हुई है, नर ऊपर जाली के ऊपर बैठा हुआ है। ये आप लोग देख रहे होंगे। इस हिस्से में मैंने वो बाया वीवर चिड़ियाँ भी रखी हुई हैं, वो आप लोगों को दूसरी वीडियो में दिखाऊंगा। ये अभी मैंने इसलिए बनाई है कि इसमें आपको अपने जो मेरे पास पैरट हैं अच्छे आप लोगों को दिखा सकूं। ये देखें, नीचे उड़ के फिर वापस चली गई। ये बड़ी डरती हैं क्योंकि ये अभी मैं बाहर ही खड़ा हूँ। जब मैं इनकी दूसरी वीडियो आप लोगों को दिखाऊंगा तो उसमें आप देखेंगे कि मैं अंदर जाके बनाऊंगा ये कैसे उड़ती है, भागती हैं। मगर मैं कोशिश करूंगा कि आपको अच्छी से अच्छी वीडियो दिखा सकूं। ये अभी मैं आपको फिशर फिर से दिखा रहा हूँ क्योंकि ये अभी मौज मस्ती कर रहे हैं। दूसरी साइड पे जाली लगी हुई है, पहले ये इकट्ठे थे इसलिए जाली के ऊपर बैठे हैं। वो येलो कलर का जो लुटिनो बैठा है, ये बड़ी कोशिश करता है कि मैं जो है ना इनके पास चला जाऊं, मगर मुश्किल ही है। ये देखें, आपको जूम करके दिखा रहा हूँ मैं अपने लुटिनो। ये रेड आई लुटिनो है, इनकी आंखें बिल्कुल लाल है। अभी तो पता नहीं चलेगा, रात को इनको पता चलता है, रात को या नज़दीक अंधेरे में। तो ये मेरे पास वो ब्लू कलर का पेयर बैठा हुआ है। ये मेरे पास 3 है, एक मर गया है, ये तीसरा ये बैठा है जाली के ऊपर। बाकी जो है ना वो देखें फिशर, आपको दूसरी साइड पे से भी दिखाऊंगा ताकि आप लोग मेरा लाफ्ट देख सकें कितना लंबा है। ये अभी मैं जाऊंगा ताकि आप लोगों को दिखा सकूं। ये देखें,
मैं दूसरी साइड पे आ गया हूँ, आप लोगों को दिखा रहा हूँ। पहले मैंने जूम किया हुआ था कैमरा, अब मैंने अपना है ना वो वापस उसको अपनी जगह पे ले आया हूँ। और आप हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। शुक्रिया।